वेलकम टू माय चैनल जनरेटर वाला। आज हम बताएंगे हमारी गाड़ी के दोनों सॉकर ख़राब हो गए थे। तो सॉकर क्यों ख़राब होते हैं, तो अभी हमने वीडियो बनाया सॉकर ख़राब हुए थे कि सब नए सॉकर लगे हैं इसमें। अगर आपकी गाड़ी के सॉकर बैठ गए, ये देखिए नए सॉकर लगे हुए, दोनों नए सॉकर लगे हैं फ्रंट के। हम गए थे रोड, एक जगह गए थे हम 100 किलोमीटर दूर से आए थे, तो रोड कानपुर है, वहाँ पे रोड उनकी बहुत ख़राब थी, तो इसके पुराने सॉकर ख़राब हो गए थे पूरे। तो हम लोगों ने मार्केट में जैसे सॉकर वाले पास गए, उसने सॉकर लगाया था अपने पास से, लेकिन उससे सॉकर आप मत लगवाइएगा, वैसे सॉकर जो बने हुए देते हैं वो सॉकर कभी मत बनाइएगा, नए सॉकर ही हमेशा इंस्टॉल कराइएगा। 2000 रुपये एक आता है मारुति 100 का, 1990 रुपये के MRP है। तो इससे हमेशा आपको नए सॉकर हमेशा लगवाने चाहिए। वो जैसे बोलते हैं हम बना के सॉकर लगा देंगे, तो सक्सेस नहीं है, क्योंकि हमने भी लगवाया था, गाड़ी में बहुत से आवाज़ आने लगी, तो इसमें सस्पेंशन में भी दिक्कत आ चुकी थोड़ी थी। तो उसका वीडियो हम कल बना के दिखाएंगे आपको क्या दिक्कत आई थी। तो अभी उन्हें सॉकर बदलवा दिया, अब गाड़ी थोड़ी सही हो गई है, ज़मीन से उड़ गई है। अगर आपके सॉकर अगर गाड़ी बैठी हुई है तो हमेशा सॉकर चेंज करा दें, कभी वो बदलवा के उसे रिप्लेस करके दूसरा लगा मत लगवाइए, कभी भी सॉकर हमेशा चेंज करवा लें। दोनों ख़राब हो चुके हैं, देख सकते हैं, निकलवा दिया, नए सॉकर आ रहे हैं, नए सॉकर लगवाएंगे और पूरा वीडियो दिखाएंगे आपको। भैया नए सॉकर आ चुके हैं, ये देखिए मारुति सुजुकी के 4000 रुपये दोनों, लेकिन नए सॉकर है बिल्कुल। दिखा दो इधर, दोनों सॉकर ख़राब हो चुके थे इसके, अब नए सॉकर लगने जा रहे हैं इसमें। टायर लग रहा है, सॉकर लग चुका है एक तरफ का, टायर लग रहा है, तो इसका भी लग चुका है, सॉकर टाइट होना बाकी है। ठीक है, सॉकर टाइट होना बाकी है, इसका भी लग चुका है। बस ये वीडियो को बनाने का मकसद था कि आपको सही जानकारी पहुंचे कि सॉकर के बने मतलब नए इंस्टॉल कराएं। थोड़ा महंगा ही पड़ेगा, लेकिन आपको काम हो जाएगा। जैसे हमसे गलती हो गई थी, हमने पुराने लगवाए थे, हमारा नुकसान हो गया। इससे चाहते हैं आपको कभी नुकसान ना हो और नए सॉकर इंस्टॉल करें। अगर मेरा वीडियो पसंद है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें।